अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, ये देखें जी, आज हम आपको डेयरी फार्म का मौसम दिखा रहे हैं। ये देखें, ये आंधी आ रही है, बड़ा प्यारा मौसम हो गया। ये देखें जी, माशाल्लाह बड़ी ठंडी हवा चल रही है। ये देखें जी, ये माहौल है आज का, ये डेयरी फार्म की। आज हम आपको आज के नए ब्लॉग पे आज हम दिखा रहे हैं। ये देखो, ओए होए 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 होए, ये क्या गिर गया ऊपर से। ये देखिए, अभी हम आपको इसका माहौल दिखाते हैं, बत्तख का भी। बत्तख क्या कर रही है, ये देखें जी। मुर्गियां वैसे ये मर जाती हैं, और अब देख लें आप, ये देखें, ये इधर फिर रही है, ये बत्तख। ये देखें, ये इधर फिर रही है बच्चों के साथ। ये देखिए जी, माशाल्लाह। मैं इनको ज़रा करता हूँ अंदर यहाँ पे। तो ये जो है, ये मुझे सही नहीं लग रहा कि ये कहीं अंडे जो है, जो थोड़े बहुत जो अंडे रह गए हैं, वो कहीं ख़राब ना हो जाए। ये देखें, ये डर रही है बत्तख भी बहुत ज़्यादा कि आंधी आ रही है, और बच्चे जो हैं यहाँ पे डिस्टर्ब हो रहे हैं सारे। ये देखें, कितना ज़बरदस्त मौसम हो रहा है। आंधी आ रही है, हवा चल रही है बहुत तेज़, और ठंडी हवा चल रही है बहुत ज़्यादा। ये देखें, ये ओए होए होए, बच्चे ये तंग हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। इनको हम अंदर कर देते हैं। अभी हम आपको दिखाते हैं इनको अंदर करते हुए, बल्कि ये वीडियो को पॉज करनी पड़ेगी, फिर अंदर करनी पड़ेगी। ये देखें, ये देखें, ये सारे बच्चे अंदर घूम रहे हैं, जा रहे हैं। ये 3 और 4 7 बच्चे हैं टोटल 7 बच्चे हैं माशाल्लाह। कि ये 7 नहीं है, ये मेरे ख्याल 8 हैं। ये 2 ये देखो जी, ये मेरे पास आ रही है काटने के लिए। 8 बच्चे हैं टोटल ये। तो इनको मैं अभी अंदर करता हूँ। यार सजाद, और यार ये तंग हो रही है बहुत ज़्यादा ना, इसको अंदर कर देते हैं यार। ये बच्चे लेके फिर रही है ये यहाँ पे, ये देखिए तंग हो रही है, बाहर आ गए निकल के। इसके भी अंडे वगैरह भी उठा के अंदर ही रखते हैं हम लोग ना। ये बहुत ज़्यादा तंग हो रही है, तो इसको भी मैं करता हूँ इसकी सेटिंग। तो भी हम आपको दिखाते हैं, हवा ना चले इतनी तेज़। ये देखें, इसकी मैं अंदर सेटिंग बनाऊँगा अभी। ये कल ही इन्होंने बच्चे दिए हैं, तो आज मौसम बन गया है। देखें, बारिश वाला मौसम हुआ पड़ा। ये देखें, ये कैसे माशाल्लाह घूमती फिर रही है। इसको डर रहा है कि कहीं वो अंडे जो हैं ख़राब ना हो जाएं। पीछे और भी अंडे पड़े हुए हैं, तो वो भी हम आपको भी दिखाते हैं। तो ये भी मैं इनकी सेटिंग वगैरह, मुझे जो है इनकी सेटिंग अंदर करनी पड़ेगी, ताकि ये कोई मसला मसाइल ना इनके लिए बने। ये देखिए जी, माशाल्लाह कैसे बैठे हैं आराम से, खेल रही हैं छोटी छोटी। ये जो बत्तख वगैरह जैसे ये बच्चे वगैरह देती हैं, तो इनका ये जब अंडे देती है ना, तो अंडों के ऊपर जब ये बैठती हैं, तो अगर बारिश वगैरह आती है तो उसकी बिजली चमकती है, तो उससे बड़ा नुकसान है। ये मैं अभी दरवाज़ा खोलता हूँ। ये देखिए, जब ये बारिश वगैरह आती है, बिजली चमकती है, तो अंडों पे अगर बत्तख वगैरह ये बैठी होती हैं, तो फिर ये इसके जो अंडे हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे निकल आए हैं। तो अंडे जो है
बच्चे तकरीबन 8 निकल आए हैं। 2 अंडे तकरीबन पड़े हुए हैं। 10 अंडे हम लोगों ने रखे थे, 11 अंडे टोटल थे, 1 अंडा टूट गया था इसका। तो ये है कि बारिश का मौसम अब आज हुआ है, तो आज ये है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ये पहले होता, बिजली चमकती, तो अंडे ख़राब हो जाते। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बत्तख के बच्चे निकलने के बाद ये मौसम ऐसा हुआ। तो ये इंशाल्लाह इसकी अभी हम सेटिंग करते हैं अंदर जाके। तो कहीं ये बारिश में जो है, क्योंकि यहाँ सारा पानी पानी हो जाएगा, तो ये इनको नुकसान ना हो, क्योंकि अभी छोटे हैं बच्चे मेरे ख्याल बर्दाश्त नहीं कर सकते इसको, बारिश को, ये वाला मौसम। क्योंकि बतखें तो होती हैं, वो तो बड़ा खुश होती हैं, नहाती हैं, सर्दियों में भी पानी के अंदर नहाती हैं। लेकिन ये तो अभी जो है ये देखें। चलें, चलते हैं जी। ये देखें। ठीक है गाइस, इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये देखें मौसम, देखें कैसा हो रहा है। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। ये देखें, ये मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। तो इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। गाइस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें। ऐसी हर डेली जो अपडेट होती है हम डेयरी फार्म, कैटल फार्मिंग की, तो इस तरह की अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। अभी हमने ये देखें बच्चों को दूध पिलाना है, तो इंशाल्लाह अगर बारिश ना आई तो फिर अभी हम वीडियो बनाएंगे और वीडियो इसकी भी अपलोड करेंगे, बच्चों को दूध हम कैसे पिला रहे हैं। ये सिर्फ एक ये वाला बच्चा रह गया, इसको दूध पिलाना है, और एक ये वाला बच्चा, इसको दूध पिलाना। बारिश भी आ रही है थोड़ी थोड़ी, ये वाली बच्ची ने दूध पी ली है, तो अभी इनको हम दूध पिलाते हैं। एक अंदर खड़ी हुई है रेड, उसको दूध पिलाना है अभी हमने जाके। तो बारिश स्टार्ट हो गई है, तो अभी हम बारिश का जो है वीडियो को ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। गाइस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें और लाइक शेयर भी कर दिया करें। हम ऐसी अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं, इनकी एक्टिविटीज़ दिखाते रहते हैं, बच्चों की, जानवरों की सारी, के गायें वगैरह क्या कर रही हैं, इनकी फीडिंग कैसे करनी चाहिए हम लोगों को, और क्या इनके अंदर मसले मसाइल आ रहे हैं, और कैसे मसले मसाइल आ रहे हैं, और क्यों हमें ये मसले मसाइल आते हैं, और कैसे हम लोगों को इनको मसलों को सोल्व करना चाहिए। और ये सब ऐसी डेली अपडेट्स जो है हम आपको देते रहते हैं। ये देखें, ये देखें, ये माशाल्लाह, ये देखें, ये गायें वगैरह ये क्या कर रही हैं। इनकी जो भी होती है वो हम आपको शेयर करते रहते हैं हम आपसे। ठीक है गाइस, इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़। मुर्गियों को मैं अंदर करूँ, मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है।